हेलो दोस्तों, तो पिछली वीडियो का पार्ट 2 आज ही डाल रहे हैं हम। अभी जाके अगर आपने पार्ट 2 नहीं देखा है उस वीडियो का शॉर्ट का, तो अभी जाके देखिए। तो दोस्तों, मैंने पिछली वीडियो में आपको कहा था कि हम मेरे मोटर ट्रक पे से वो स्टंट करवाएंगे। पिछली वीडियो अगर नहीं देखी है, पार्ट 1 नहीं देखा है, तो अभी जाके देख लीजिए। तो दोस्तों चलो, मैं अभी उसको लेके आता हूँ। अभी आप प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, क्योंकि मेरा चैनल अभी डाउन चल रहा है। तो दोस्तों मैं अभी लेके आता हूँ थोड़ी देर में। बाय। दोस्तों तो मैं वो लेके आ चुका हूँ। दोस्तों पहले इसको नीचे रख देते हैं हम। तो दोस्तों आप प्लीज़ पार्ट 2 देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा। तो दोस्तों ये देखो, ये रहा हमारा मोस्टर ट्रक। अब हम करवाते हैं इस पे से स्टंट। तो दोस्तों ये हमने लिया, तो पीछे मोड़ा, देखते हैं ये चार्जिंग हुआ या नहीं हुआ। हमने इसको चार्जिंग पे लगाया था, चल रहा है ये अभी। तो दोस्तों सबसे पहले कि आपको ड्रिफ्ट चेक करवाते हैं। दोस्तों इसकी ड्रिफ्ट इतनी अच्छी है कि आप बोलोगे भाई मज़ा आ गया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, ये रहा हमारा मोस्टर ट्रक, ये रहा, ये इसका रिमोट। पिछली वीडियो में हमने सेल पा दी थी इसको। तो दोस्तों अभी मैं करने जा रहा हूँ, लेकिन लाइक सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो दोस्तों ये देखो इसका रिमोट।